हेलो दोस्तों, हम पहुंच गए हैं जहाँ पर इस एरिया में। अब यहाँ पे हमारी पहली वीडियो बनेगी। हाँ। आप लोग का साथ चाहिए तो हम आगे भी और सारी वीडियो बनाएंगे। चलिए अब शुरू करते हैं, आपको हम अपनी वीडियो दिखाएंगे। अगर आपको पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। डेड बॉडी देखिए आप। कहाँ गया बे? ये रही, ये जल रहा है बोले। ये उसकी डेड बॉडी। इसका वो कहाँ गया? असली माल ये रहा। टोपा। टोपा भी देख सकते हैं आप, क्या हाल हो चुका है इसका। पाइप को चूरते हुए निकला है। चलो।